Welcome to dear students. I'm Nimra. Aaj hum start kar rahe hain chapter number 9 aur hamare chapter ka naam hai transfer of heat. Is chapter mein hum discuss karenge ki heat kis tarah se transfer hoti hai aur kaun kaun se factors hain jo effect karte hain heat transfer ko aur kitne method se heat ek body se dusri body mein transfer hoti hai. Aaj hamara lecture number 1 hai aur sabse pehle hum definition karte hain transfer of heat kya hai. When two bodies at different temperature, ठीक है? जब दो bodies जिनका temperature different हो, ये तो हम पहले भी chapter में discuss कर चुके हैं chapter number 8 में, ठीक है? कि heat उसी वक्त transfer होगी जब दो bodies का जो temperature है वो different होगा. Are in thermal contact. Thermal contact क्या है? जब वो एक दूसरे के साथ touch करेंगे with each other. Thermal energy form of hot body flows to a cold body. Thermal energy क्या होगी? Hot body से cold body की तरफ move करेगी, flow करेगी in the form of heat, heat की form में. This is called transfer of heat. इसको हम किसका नाम देते हैं? Transfer of heat का नाम देते हैं, ठीक है? For example, आप क्या करते हैं कि कोई भी metal का एक rod ले, ठीक है? उसको आप heat करना start करें. जब उसे heat करेंगे कुछ time के बाद, उसका जो दूसरे end है वो भी heat up होना start हो जाएगा. हुआ क्या कि heat hot part से किसकी तरफ move कर रही है? Cold part की तरफ move कर रही है, ठीक है? उसको हम किसका नाम देते हैं? Transfer of heat का नाम देते हैं. Heat के transfer करने के लिए जो condition है, वो हमारे पास क्या है? Thermal contact है. जब तक दो bodies thermal contact में नहीं होंगी, उनमें heat भी transfer नहीं हो सकती. Properties of process of transfer of heat. Properties कौन-कौन सी हैं? तीन properties हैं. पहली है transfer of heat is a natural process. Transfer of heat हमारे पास क्या है? Natural process है. Transfer of heat natural process है, कुदरती तौर पर है, ठीक है? जैसे ही two bodies एक दूसरे के contact में आएंगे, तो heat खुद ब खुद क्या होगी? Transfer होना start हो जाएगी. Number two है हमारे पास. It continues all the time as long as the bodies in thermal contact are at different temperatures. Heat ka transfer us waqt tak hota rahega, theek hai, jab tak dono bodies ka temperature equal nahi ho jata. Aur ye jo transfer hai, theek hai, ye hamesha har waqt hi hoti rehti hai. Jaise hi do bodies kya honge thermal contact mein aayenge, jinka temperature different hoga to heat kya hogi transfer hona start ho jayegi. It stops और ये रुक जाती है when thermal equilibrium is obtained. जैसे ही equilibrium establish हो जाएगा. Equilibrium, thermal equilibrium का मतलब क्या है? जब दोनों bodies का temperature same हो जाएगा, तो heat का जो transfer है, वो रुक जाएगा. ठीक है? जो transfer है, heat transfer of heat है, ये हमारे पास एक natural process है. ये हर वक्त होता रहता है. जैसे ही दो bodies thermal contact में आएंगी, तो heat का transfer start हो जाएगा. और ये रुक जाता है. It stops when the thermal equilibrium is obtained. जब दोनों bodies का temperature जिसमें से एक का ज्यादा है दूसरे का कम है, जब दोनों का temperature एक जैसा हो जाएगा, same हो जाएगा, तो heat का जो transfer है वो रुक जाएगा. Ways of transfer of heat. कितने तरीकों से heat का transfer होता है? Methods भी कह सकते हैं और आप ways भी कह सकते हैं. There are three ways by which transfer of heat takes place. तीन methods हैं जिसके जरिए heat transfer होती है. First conduction, second one is convection, and third one is radiation. ठीक है, तीन कौन से है? Conduction है, convection है, और तीसरा हमारे पास क्या है? Radiation है. सबसे पहले हम discuss करेंगे conduction को. The mode of transfer of heat by vibrating atoms or free electrons in solids from hot to cold part of a body is called conduction of heat. Simple. कंडक्शन, कंडक्शन के मेथड से हीट किन चीजों में एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होती है? ऐसे तमाम चीजें जो सॉलिड फॉर्म में हैं, ठीक है? उनमें जो हीट ट्रांसफर होगी एक पार्ट से दूसरे पार्ट में, वो किस मेथड से होगी? कंडक्शन के मेथड से होगी, ठीक है? अब ये होगी कैसे? द मोड ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट बाय वाइब्रेटिंग एटम्स एंड फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है? किसकी वजह से होगी? एटम्स के वाइब्रेट करने की वजह से या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से. हमने केमिस्ट्री में पढ़ा था कि सॉलिड्स में फ्री इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं जो कि फ्रीली एक जगह से दूसरी जगह
मूव करते हैं, ठीक है। तो इन फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से या एटम के वाइब्रेशन की वजह से हीट जो है वो क्या होती है, हॉट पार्ट से किसकी तरफ ट्रांसफर होती है, कोल्ड पार्ट की तरफ। तो इस मेथड को हम किसका नाम देते हैं, कंडक्शन का नाम देते हैं। और इस मेथड के जरिए किन चीजों में हीट ट्रांसफर होती है वो हमारे पास क्या है, सॉलिड्स है, ठीक है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सॉलिड्स में हीट जो ट्रांसफर हो रही है वो किस मेथड से हो रही है, तो वो कंडक्शन के मेथड से होती है। और हीट ट्रांसफर होती कैसी है, वाइब्रेशन ऑफ एटम्स की वजह से या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। एक्सप्लेनेशन हमारे पास है, व्हेन सॉलिड्स आर हीटेड, जैसे ही हम सॉलिड्स को हीट करेंगे, देयर एटम्स और मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट एट दैट एंड बिगेन टू वाइब्रेट मोर रैपिडली, तो उनकी वाइब्रेशन क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। हमने केमिस्ट्री में पढ़ा था कि जैसे ही हम, फिजिक्स में भी पढ़ा था कि जैसे ही हम सॉलिड्स को हीट करते हैं तो मॉलिक्यूल्स की या एटम्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। जब काइनेटिक एनर्जी उनकी बढ़ेगी, ठीक है, तो उससे उनकी वाइब्रेशन जो है वो भी क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है, एंड विद ग्रेटर एम्पलीट्यूड, और वाइब्रेशन का जो एम्पलीट्यूड है वो भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। दस ड्यूरिंग देयर वाइब्रेशन, तो जैसे ही इनकी वाइब्रेशन होगी, दे कोलाइड विद देयर नेबरिंग एटम्स और मॉलिक्यूल्स, ठीक है, वो अपने साथ वाले एटम्स या मॉलिक्यूल के साथ क्या करेंगे, कोलाइड करेंगे। हमने पहले क्या कहा कि जैसे ही हम सॉलिड्स को हीट करेंगे तो हीट करने से एटम्स की या मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से उनकी वाइब्रेशन जो है वो भी क्या होगी, बढ़ जाएगी। जब उनकी वाइब्रेशन बढ़ेगी तो वो अपने साथ वाले एटम से या मॉलिक्यूल से क्या करेंगे, कोलाइड करेंगे, टकराएंगे। टकराने के बाद होगा क्या, ड्यूरिंग देयर कोलिजन दे पास सम ऑफ देयर एनर्जी टू द नेबरिंग एटम्स और मॉलिक्यूल। अब उनके पास जो एक्स्ट्रा एनर्जी है, जो ज्यादा एनर्जी आ गई है, ठीक है, जैसे वो उसके साथ टकराएंगे तो वो अपनी एनर्जी को क्या करेंगे, आगे वाला जो एटम होगा उसको वो ट्रांसफर कर देंगे, ठीक है। हमने थर्ड चैप्टर में हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का, उसमें हमने एक एग्जांपल डिस्कस की थी कि एक बॉल जो है, या मैं सिंपल एग्जांपल देती हूँ, एक आदमी जो है वो अपनी कम स्पीड से जा रहा है, ठीक है, पीछे से कोई भागता हुआ है, ठीक है, वो क्या करता है, उसको जोर से आके पुश करता है। जब वो उसे पुश करेगा, जो पीछे वाला है उसकी जो एनर्जी है, या हम कह लें उसकी जो स्पीड है, वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब उसने अपनी एनर्जी, अपनी स्पीड क्या कर दी है, आगे वाले में ट्रांसफर कर दी है, तो आगे वाले की जो स्पीड है वो क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। इसी तरह से वो एटम्स जो हीट हुए हैं उनकी एनर्जी बढ़ जाएगी, उनके कुलियन ज्यादा होने की वजह से जब वो दूसरे एटम के साथ टकराएंगे तो वो अपनी एनर्जी क्या करेंगे, आगे वाले एटम को ट्रांसफर कर देंगे, ठीक है। इस तरह से उनकी कुलियन बढ़ जाएगी, उनको एनर्जी एक समय लिए, उनकी जो वाइब्रेशन है वो ज्यादा हो जाएगी। वाइब्रेशन के ज्यादा होने की वजह से फिर वो क्या, उनकी कुलियन क्या होगी, नेक्स्ट वाले एटम के साथ होगी, तो वो अपनी एनर्जी क्या करेंगे, आगे वाले एटम को ट्रांसफर कर देंगे, ठीक है। दीस नेबरिंग एटम्स और मॉलिक्यूल्स इन टर्न पास ऑन अ पार्ट ऑफ एनर्जी टू देयर नेबरिंग मॉलिक्यूल्स, वो क्या करेंगे, अपने नेबरिंग मॉलिक्यूल्स को या एटम्स को एनर्जी ट्रांसफर करेंगे। इस तरह से क्या होगा, इन दिस वे हीट इज रीच्ड टू द अदर पार्ट ऑफ द सॉलिड, इस तरह से क्या होगा, सॉलिड के एक पार्ट से एनर्जी जो है वो दूसरे पार्ट तक ट्रांसफर हो जाएगी। कैसे ट्रांसफर होगी, कुलियन की वजह से। अब कुलियन हो क्यों रही है, क्योंकि एटम की वाइब्रेशन बढ़ गई है, उनका एम्पलीट्यूड बढ़ गया है। जब एम्पलीट्यूड बढ़ेगा तो उसे क्या होगी, कुलियन ज्यादा होगी, ठीक है। जब कुलियन होगी, एटम्स एक दूसरे के साथ कोलाइड करेंगे तो वो अपनी एनर्जी को आगे आगे पास करते जाएंगे, ठीक है। जब एनर्जी को आगे वाले मॉलिक्यूल्स को पास करेंगे तो इस तरह से एनर्जी एक एंड से दूसरे एंड तक क्या होगी, पहुंच जाएगी, ठीक है। ये हमारे पास मेथड क्या है, कंडक्शन का मेथड है, कि कंडक्शन में वाइब्रेट एटम के वाइब्रेट करने की वजह से या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन्स के मूव करने की वजह से एनर्जी एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक पहुंच जाती है। और ये मेथड किस में होता है, सॉलिड्स में पाया जाता है, कि सॉलिड में हीट एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होती है, वो किसकी वजह से होती है, कंडक्शन। किस मेथड से होती है, कंडक्शन के मेथड से। और होती किसकी वजह से है, वाइब्रेटिंग एटम्स की वजह से या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। अब फ्री इलेक्ट्रॉन्स और वाइब्रेटिंग एटम्स को जब एनर्जी ज्यादा मिलती है तो उनकी वाइब्रेशन तेज हो जाती है, ठीक है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट भी ज्यादा हो जाती है, तो वो एक दूसरे एटम्स के साथ जब कोलाइड करते हैं, उनके साथ जब जाके टकराते हैं, तो वो अपनी एनर्जी को आगे वालों के नेक्स्ट में ट्रांसफर कर देते हैं।